अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं। आज का टॉपिक है जी हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स के मुतालिक। ये देखें, एक पूरी लाइन में ऐसे फ्रिज लगे हुए हैं। हमारा जब बाज़ार में चक्कर लगता है फ्रिज की परचेजिंग करने के लिए, हमें समझ ही नहीं आती हम ये फ्रिज लें या कौन सा फ्रिज लें। तो आज की वीडियो बड़ी इंटरेस्टेड होने वाली है। वीडियो तो हमारे एंड तक ज़रूर देखिएगा। आप लोगों के लिए कौन सी चीज़ बेहतर है और कौन सी चीज़ बेहतर नहीं है, ये चीज़ आपने प्रॉपर देखनी है तो तब आपको समझ आएगी। अगर हम बात करें, अब ये छोटी सी चीज़, ये देखें आपके सामने डाउनलोस का मॉडल पड़ा है 9160 क्रोम सीरीज़ में। यही चीज़ आपके पास अवंटे सीरीज़ में आ जाती है, यही चीज़ आपके पास अवंटे प्लस सीरीज़ में आ जाती है। अब कस्टमर को ये नहीं पता अवंटे प्लस क्या होता है और अवंटे क्या होता है। बेसिक अवंटे जो है ये आपका नॉन इन्वर्टर में आता है, जो अवंटे प्लस होता है ये आपका इन्वर्टर टेक्नोलॉजी में आता है। अगर छोटी सी चीज़ को कंपेयर करें, अवंटे प्लस जो आपका होता है ये आपका इजीली रन यूपीएस सोलर जनरेटर, आप इसे हर चीज़ पे कन्वर्ट कर सकते हैं। जो इन्वर्टर होता है वो आपका 55% बिजली की बचत देते हैं, जो अवंटे होता है वो आपको 35% बचत देते हैं। मतलब अवंटे 35, अवंटे प्लस आपको बचत देगा 55%, 20% आपको एनर्जी सेविंग ये एक्स्ट्रा देगा। आपका ये वाला फ्रीजर चलेगा 100 वाट पे, आपका ये वाला फ्रीजर चलेगा 130 वाट पे। आपका ये वाला फ्रीज़र इजीली रन करें, आप इसे कल इजीली रन करें यूपीएस पे, सोलर पे, जनरेटर पे। इसकी वारंटी की बात करें तो 12 साल कंप्रेसर की, 4 साल इलेक्ट्रिकल पार्ट्स की। अच्छा, ओल्ड्स मॉडल में क्या खामियाँ थी जो हमारे घर में अभी तक फ्रिज चल रहे हैं, उस हर ब्रांड को अगर हम कंपेयर करें तो उसमें फ्रीज़र वाली पाइपिंग ऐसे ओपन थी। ओपन पाइपिंग्स में जब हम बर्फ़ वाला कोला इसके ऊपर रखते थे, चीज़ साथ चिपक गई। सफाई के दौरान छुरी या चम्मच अगर कोई चीज़ लग जाती थी तो हमारा ये पाइप क्रैक हो जाता था। न्यू मॉडल में इन्होंने क्या किया, पाइपिंग्स को अंडरग्राउंड करके ऊपर पाइपिंग्स प्लेट लगा दी। अगर सफाई के दौरान कोई चीज़ लग भी जाए, ये वो ब्रांड है, मीन स्लीपिंग मोड है, आपका फ्रीज़र लीक नहीं होगा। तो मैं आपको अगर छोटी सी चीज़ एडवाइस करूँ, आपने ओपन पाइपिंग वाला फ्रिज नहीं लेना, आपने अंडरग्राउंड पाइपिंग वाला फ्रिज लेना है। बेनिफिट, आपके फ्रीज़र की लाइफ डबल हो जाएगी। जो ओपन पाइपिंग्स वाला फ्रिज होता है वो कूलिंग करेगा नीचे से, सामने से, ऊपर से। जो अंडरग्राउंड पाइपिंग वाला फ्रिज होता है वो कूलिंग करेगा साइड से भी, इधर से भी करेगा, इधर से भी करेगा। मतलब ये 5 वे वेपोरेटर फ्रिज में आता है। अगर हम बात करें इसकी बॉडी की तो ये सारा लेदर पॉइंट में आता है। अगर हम बात करें नीचे वाले पॉइंट्स की तो ओल्ड मॉडल में सामने किट लगी होती थी, मीन पाइपिंग्स लगी होती थी। जो चीज़ सामने होगी वो ठंडी होगी। न्यू मॉडल में फर्स्ट रैंक से लेकर फुल एंड वाले रैंक्स में फुल पाइपिंग गेज होगी। अगर हम बात करें इसके थर्मोस्टेट की, पुराने मॉडल में थर्मोस्टेट नंबरिंग वाला था, न्यू मॉडल में थर्मोस्टेट भी पॉइंट्स वाला है। पुराने मॉडल्स की बात करें उसमें पीला बल्ब था, इसमें वाइट एलईडी लाइट है। अगर हम बात करें इसके रबर्स की तो आप इसे धोएं, उतारे लगाएं, ये चीज़ें आपकी ख़राब नहीं होंगी। अगर हम बात करें इसके प्लास्टिक की तो ये 100% फुल प्योर बॉडी में आता है। पहले प्लास्टिक फ्लेक्सिबल मीन बेंडिंग वाला सीन था, अभी ये हार्ड प्लास्टिक में, मतलब ये क्रैक भी नहीं होगा। ये डॉलर्स कंपनी का लेटेस्ट मॉडल है। इसमें बेसिक कोई 3 से 4 कलर आते हैं। रिकमेंडेड अगर गुंजाइश है तो अवंटे प्लस लें। अवंटे की निस्बत अवंटे प्लस इन्वर्टर टेक्नोलॉजी में आता है। मतलब अगर बिजली की बचत करनी है तो आपके लिए स्पेशल चीज़ है। अगर हम यही चीज़ मज़ीद इससे बड़े साइज़ पे आ जाएं, देखिए पूरी लाइन में फ्रिज लगे पड़े हैं, नहीं पता कौन सा लेना है। अब यही चीज़ आ जाती है डॉलर्स का 9173 मॉडल, इसमें भी अवंटे सीरीज़ में भी पड़ा है, ई क्रोम में भी पड़ा हुआ है। यही चीज़ अवंटे प्लस में भी पड़ा है, इन्वर्टर टेक्नोलॉजी। यही चीज़ 2 शेड में आता है, आप ब्लैक शेड में लें या आप रेड शेड में लें, ये दोनों सेम है। अगर हम बड़े साइज़ में आ जाए डॉलर्स का 9173 अवंटे प्लस, तो इसमें हमें एक ऐसी डिवाइस देखने को नज़र आती है जिसे हम कहते हैं वेटम एनफ्रेशमेंट नेचुरल लॉक ऑप्शन। आप कोई भी चीज़ 20 दिन अगर इसके सब्जी वाले बॉक्स में स्टोरेज भी कर दें, आपकी वो चीज़ ख़राब नहीं होती। ये सामने डिवाइस लगी हुई है, इस डिवाइस का ये बेनिफिट होता है 3 कलर्स की इसमें लाइट चलती है। आप कोई भी चीज़ 20 दिन अगर इसके अंदर स्टोरेज भी कर लें वो आपकी ख़राब नहीं होगी। नेचुरल लॉक, आपको एक ऐसी डिवाइस देखने को नज़र आती है जो आपकी चीज़ों को ऐसी नेचुरल, मतलब जैसे फ्रेश रखते हैं ऐसी फ्रेश आप बाहर निकाल सकते हैं। तो इस फ्रीज़र की सबसे बेहतरीन बात, इसके अंदर जितना भी शीशा है ये सारे का सारा टेम्पिड है। इसका एक शीशा 100 किलो वज़न बर्दाश्त करता है। अच्छा, ये शीशा नहीं है, ये प्लास्टिक ट्रे है। कस्टमर समझता था कि ये टूट जाएगा, ये भी नहीं टूट सकता। और सबसे बेहतरीन बात, अदर ब्रांड्स को देखें तो इसकी ये साइड वाली ये प्लास्टिक लगा होता है वो बिल्कुल साथ लगी होती हैं। तो डॉलर्स की ये प्लास्टिक इतनी बड़ी क्यों होती हैं? इसमें आइस क्यूब ऑप्शन होता है, मतलब ये कूलिंग को स्टोरेज करने वाला एक ऐसा ब्रांड है, अगर आपकी लाइट चली भी जाए तो इसमें कूलिंग देर पा रहती है। अच्छा, अवंटे में और अवंटे प्लस में बेसिक क्या डिफरेंस था? जो अवंटे होगा ये आपका चलेगा 130 वाट पे, जो अवंटे प्लस होगा ये आपका चलेगा 100 वाट पे। अगर छोटा सा डेमो दें तो इसकी बैक साइड पे किट लगी होती है जो 220 को कन्वर्ट करती है 100 वाट पे। इन्वर्टर टेक्नोलॉजी को इजीली रन करें सोलर पे, यूपीएस पे, जनरेटर पे। मतलब अगर टेक्नोलॉजी की बात करें तो डॉलर्स का लेटेस्ट न्यू आर्टिकल, अगर आपको उसकी फुल लुक दिखाएं तो बहुत प्यारा मॉडल है, बहुत प्यारा आर्टिकल है। मीन आपके लिए अवंटे प्लस ज़्यादा बेहतर है बजाय अवंटे की निस्बत।
अगर गुंजाइश कम है तो सेम यही चीज़ हमारे पास ई क्रोम टेक्नोलॉजी में भी आता है। अगर ई क्रोम पे आ जाए तो ई क्रोम भी इसका अच्छा मॉडल है, ये भी आपको 45% बिजली की बचत देगा। इको मोड में ये आता है, 30% फास्टर कूलिंग में आता है। वारंटी की बात करें सेम 12 साल कंप्रेसर, 4 साल इसके इलेक्ट्रिकल पार्ट्स, मीन छोटे पुर्जों की भी वारंटी है। तो इसमें लॉक की भी सहूलत है। जो कस्टमर डरता था कि अंदर वाला शीशा टूट ना जाए तो उनके लिए बेहतरीन मॉडल है। अंदर सारी जाली आ गई, पाइपिंग सारी अंडरग्राउंड आ गई, कोई चीज़ लग भी जाए लीकिंग का कंसेप्ट खत्म है। अदर ब्रांड्स को देखिए तो इन्होंने ये भी चीज़ प्लास्टिक की लगाई हुई है, लेकिन डाउलस ने ये भी टोटल मेटल बॉडी में लगाया हुआ है। साइड ग्रिप की बात करें तो ये भी बहुत मजबूत है। अगर इसकी बॉडी की बात करें तो 100% फुल लेदर बॉडी में आता है, इसे जंग नहीं लग सकता। अगर बात करें इसकी बैग गहराई की तो इसमें 1.5 लीटर बोतल, ये देखिए ना मेरा हाथ कहाँ तक जा रहा है, आपकी 1.5 लीटर बोतल ऐसी सीधी डीप गहराई तक आ सकती है। चौड़ाई भी ज़्यादा, गहराई भी ज़्यादा। अगर नीचे वाले हिस्से की बात करें तो 3 जाली नीचे हैं, 2 जाली ऊपर हैं, लेकिन तीनों जालियों में आपको गैप बहुत ज़्यादा देखने को नजर आता है। अगर हम इसके प्लास्टिक की बात करें 100% फुल प्योर बॉडी में आता है। अगर हम कंपेयर करें प्राइस को तो ये आपको कास्ट करेगा 74,500 रुपये का, डाउलस कंपनी का 9173 ई क्रोम मॉडल। अगर गुंजाइश अच्छी है, लेना भी सादा बॉडी में है, लेना भी लार्ज साइज़ में, तो आपके लिए बहुत प्यारा आर्टिकल है। तो वीडियो को एक तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आने वाली तमाम न्यूज़ न्यू वीडियो आपके पास जल्दी से जल्दी पहुँच सकें। तो अगर मज़ीद बड़े साइज़ भी आ जाएँ, डाउलस कंपनी का 9178 अवंटे प्लस, सेम वही आर्टिकल है, 9178 अवंटे प्लस इन्वर्टर टेक्नोलॉजी। अच्छा, अगर हम इसे किसी और ब्रांड के साथ कंपेयर करें, छोटी सी चीज़, ये डाउलस का 9178 अवंटे आ गया, ये साथ हायर का 346 मॉडल आ गया। अगर हम इसको इसके साथ कंपेयर करें तो ये देखने में तो सेम है, लेकिन अगर अंदर से कंपेयर करें तो हायर अंदर से गहराई में कम है। हायर वो ब्रांड है जिसने सबसे पहले पाइपिंग्स को अंडरग्राउंड किया। मतलब अगर अच्छाई की बात करें तो ये वर्ल्ड टॉप ब्रांड ग्लोबल नंबर 1 है। अगर हम कंपेयर करें सेम इसी को डाउलस के साथ तो सेम यही चीज़ डाउलस में अगर हम लें तो डाउलस का सेम आर्टिकल देखने में दोनों सेम है, लेकिन अंदर से कंपेयर करें तो डाउलस अंदर से बहुत बड़ा है। कैसे बड़ा है ये चीज़ आपके सामने है। इसमें 1.5 लीटर बोतल आपकी ऐसे सीधी आ जाती है। अगर हम बात करें इसको हायर के साथ, ये देखिए ना, अब आपने इस चीज़ को समझना है। हायर में 1.5 लीटर बोतल आपकी सीधी नहीं आ सकती। अब ये देखें ना, ये इसके ऊपर आ गया, मतलब दरवाज़ा बंद करने से इसका दरवाज़ा ये बंद कोई नहीं हो रहा। ये अब आप देख रहे हैं, ये बंद नहीं हो रहा, क्यों? ये साइज से अड़ रहा है। अगर हम इसे कंपेयर करें इसके साथ, ये चीज़ अब आप चेक करें, इसमें ये बोतल आपकी ऐसे सीधी आ गई। अगर हम इसे बंद करेंगे तो ये आपका ये खाना बंद हो गया। मतलब इसकी डीप डाउलस की बहुत ज़्यादा है, उसकी डीप थोड़ी सी कम है। वारंटी की बात करें तो दोनों वारंटी में तकरीबन सेम ही है। डाउलस 12 साल दे रहे हैं, हायर 10 साल दे रहे हैं। अगर हम बात करें मज़ीद, हमने लेना भी गिलास में और लेना भी स्पेशल आर्टिकल है तो डाउलस कंपनी का 9178 एस के नाम का लेटेस्ट न्यू आर्टिकल। सबसे बेहतरीन बात, 100 किलो वजन बर्दाश्त करता है इसका गिलास, 130 वाट पे चलता है, लॉन्गेस्ट कूलिंग, मीन आपकी लाइट चली भी जाए तो इसमें कूलिंग स्टोरेज आपकी रहती है। इसमें भी आपको पाइपिंग सारी अंडरग्राउंड, मीन कुछ लग भी जाए लीक नहीं होना। अच्छा, इसके अंदर एक इन्होंने एक ऐसा ये होल दे दिए है, मीन इसके ऊपर जितना भी ये पानी जमा हो जाता था वो ऑटोमेटिक इस होल के जरिए नीचे गिर जाएगा। मतलब इसमें पानी स्टोरेज नहीं रहेगा, पानी स्टोरेज नहीं रहेगा तो आपकी ये जगह बिल्कुल साफ़ रहेगी। तो इसमें भी ऊपर वाले हिस्से में डबल जाली, नीचे वाले हिस्से में 3 जाली हैं। अगर आपने बड़ा साइज़ लेना है, आपने बेहतरीन आर्टिकल लेना है तो 12 साल कंप्रेसर की वारंटी, 4 साल इलेक्ट्रिकल पार्ट्स की वारंटी और 1 ईयर सर्विस के साथ। मॉडल की बात करें 9178 एस, बेहतरीन आर्टिकल है। अच्छा, अगर आपका कल फ्रिज ख़राब हो जाता है, आपने कंप्लेन कैसे करवानी है? वारंटी कार्ड आपने निकाल लेना है, इसके ऊपर ये कंप्लेन नंबर लिखा हुआ है 0211111739। इस पे भी आप इसकी ऑनलाइन कंप्लेन भी करवा सकते हैं। बहुत प्यारा आर्टिकल है, आपको कास्ट करेगा 82,500 रुपये का। अच्छा, यही चीज़ अगर आपने गुंजाइश आपकी अच्छी है, आपने लेना भी न्यू आर्टिकल है और लेना भी आपने कैसा मॉडल है डिजिटल में, तो डाउलस कंपनी का लेटेस्ट न्यू आर्टिकल डिजिटल कंट्रोल पैनल के साथ। तो जैसे आज से पहले हम हायर देखते थे, हायर टच बनाता था, इसी तरह डाउलस ने भी टच सिस्टम सारा फ्रेम निकाल दिए हैं। आपको ये सारा टेम्परेचर बाहर शोमेंट करेगा, ऊपर का भी, नीचे वाले खाने का भी। इन्वर्टर टेक्नोलॉजी में ग्रेस प्लस के नाम का बेहतरीन आर्टिकल, नेचुरल लॉक ऑप्शन, रन टू इजीली सोलर यूपीएस जनरेटर। आप विटामिन फ्रेशमेंट ए, विटामिन सी, 1 टच ऑपरेट करना इससे मज़ीद आसान है। इसकी सबसे बेहतरीन बात, आपको टर्बो फैन की भी सहूलत मिलती है, आपको ऑर्डर्स फिल्टर की भी सहूलत मिलती है। इधर की स्मेल इधर नहीं जा सकती। फर्स्ट रैंक से लेकर एंड वाले रैंक्स तक आपको पाइपिंग स्टेज
आपको ऐसी लाइट की सहूलत फर्स्ट रैंक से एंड वाले रैंक तक बहुत ज़्यादा देखने को नज़र आती है। आपको ऊपर वाले हिस्से में डीप गहराई बहुत ज़्यादा देखने को नज़र आती है। और सबसे बेहतरीन बात, आपको प्राइस में इन्वर्टर टेक्नोलॉजी में डिजिटल पैनल के साथ सिर्फ और सिर्फ कास्ट कर रहे हैं 1,13,500 रुपये का। डॉलर्स कंपनी का 91 मॉडल है जी। अगर हम मज़ीद बड़े साइज़ पे आ जाएँ तो डॉलर्स कंपनी का 91 अवंटे 91,999 अवंटे प्लस, और ऐसे क्रोम में 91,993। इसकी भी कंप्लीट वीडियो हमने आज से पहली वाली वीडियो में बताई हुई है डिटेल के साथ, आप ये भी देख सकते हैं। अगर छोटी सी बात आपको कंपेयर करें डाउनलोड्स का 91,999 अवंटे प्लस, तो इसके सबसे बेहतरीन बात हमें नीचे वाले हिस्से में डबल ये ट्रे शेल्फें मिलती हैं। मतलब हमें सब्ज़ी वाले बॉक्स काफ़ी स्पेसफुल में देखने को नज़र आते हैं। हमें पावर कूल की सहूलत, हमें ऑर्डर्स फिल्टर की सहूलत, हमें फर्स्ट रैंक से लेकर एंड वाले रैंक्स दोनों साइड पे वाइट एलईडी लाइट मिलती है। हमें ऊपर वाले हिस्से में भी वाइट एलईडी लाइट मिलती है। बड़े मॉडल में ये डॉलर्स का पहला आर्टिकल है जिसके ऊपर वाले हिस्से में भी हमें लाइट मिलती है। ऐसी पाइपिंग सारी अंडरग्राउंड लीक नहीं होगा। एक शीशा 100 किलो वजन बर्दाश्त करेगा। न्यू आर्टिकल है, आपको कास्ट करेगा 1,28,500 रुपये का। अगर बजट कम है, लेना भी अच्छा है, तो डॉलर्स कंपनी का लार्ज साइज मॉडल 9193 अवंटे के नाम का बेहतरीन आर्टिकल। इसमें भी हमें विटामिन फ्रेशमेंट डिवाइस, नेचुरल लॉक की सहूलत नहीं मिलती। नेचुरल लॉक की सहूलत हमें मिलेगी सिर्फ अवंटे प्लस में। अवंटे में नेचुरल लॉक नहीं मिलेगा, विटामिन फ्रेशमेंट डिवाइस मिलेगी। अवंटे में टर्बो फैन भी मिलेगा, अवंटे में ऑर्डर्स फिल्टर भी मिलेंगे। अगर कोई मॉडल नहीं बताता तो ये अंदर मॉडल भी इसका मेंशन होता है, इसका मॉडल, इसकी बिजली की वाट, इसमें कौन सी गैस है, ये सारा आपको मेंशन है। बहुत प्यारा आर्टिकल है, यूनिक आर्टिकल है, स्पेस में भी बहुत बेहतरीन है। कितने में कास्ट करेगा? सिर्फ और सिर्फ 1,09,500 रुपये का। अगर यही चीज़ हमारी गुंजाइश कम है, हमने लेना भी बड़ा साइज़ है, तो हमारे पास सादा बॉडी में भी पड़ा है क्रोम सीरीज़ में, तो ये भी बड़ा प्यारा आर्टिकल है। इसमें भी ऊपर वाले हिस्से में लाइट, पाइपिंग्स, अंडरग्राउंड्स, टर्बो फैन की सहूलत, ऑर्डर फिल्टर्स की सहूलत, फर्स्ट रैंक से एंड वाले रैंक्स दोनों साइड पे फुल एलईडी लाइट, हमें विटामिन फ्रेशमेंट ऑप्शन। लेकिन हमें इसमें भी नेचुरल लॉक की सहूलत नहीं मिलती। नेचुरल लॉक कोई ख़ास चीज़ कोई नहीं है, विटामिन फ्रेशमेंट वाला आप जब भी फ्रिज लें आप वो लें। तो साइड स्पेस में भी अच्छा है, बेहतरीन आर्टिकल है। हमें कितने में कास्ट करेगा? 1,09,500 रुपये का। तो यही चीज़ अगर हम बात करें, सिर्फ अगर डिज़ाइन को कंपेयर करना है तो हमारे पास डिज़ाइनिंग में भी पड़ा हुआ है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड कभी भी नहीं करूँगा ये, बजाय आप सिर्फ डिज़ाइन को कंपेयर करें, क्योंकि डिज़ाइन बाहर बना हुआ है। कितनी बिजली लेगा? 170 वाट। अगर हम इसे कंपेयर करें, इसके अंदर आप ये जाली जोन सी है, ये आपको पाइपिंग्स ओपन नज़र आ रही है देखने को। ये चीज़ मेरी इसमें भी कंप्लेन होती है, कभी भी ओपन पाइपिंग वाला फ्रिज ना लें। मैकेनिक कहते हैं जी कल ख़राब हो गया, टांका ऊपर से लग जाएगा। यार अगर ये ख़राब होगा तो आपके तो किसी काम का ही नहीं है। अब ये देखिए ना, बर्फ़ वाला कोला रखा, सफाई के दौरान कुछ लग गया तो ये क्रैक लीक्स आया। तो मैं रिकमेंड करूँगा अंडरग्राउंड पाइपिंग, ऊपर पाइपिंग स्प्लिट। अगर कुछ लग भी जाए तो यह सारा स्लिपिंग मूड है, मीन ये चीज़ लीक होगी। डाउलेंस हायर ने पाइपिंग्स अंडरग्राउंड करके ऊपर पाइपिंग स्प्लिट लगा दी है, मीन डाउलेंस का फ्रिज लीक नहीं होगा। पेल का लेते हैं, कैनवुड का लेते हैं, ओरिएंट का लेते हैं, अदर ब्रांड्स लेते हैं, उनमें ये लीकिंग का कंसेप्ट होता है। तो इसमें जगह जगह पे जोड़ होता है, लेकिन सेफ्टी से चलाएं तो ये भी ख़राब नहीं होता। लेकिन जोड़ों वाला फ्रिज आपको पता है ज़रा परेशानी बनी रहती है। नीचे वाले हिस्से में पाइपिंग्स आपके सामने डाउलेंस के लेते हैं या आप हायर का लेते हैं, उसमें आपको टर्बो फैन की भी सहूलत मिलती है। टर्बो फैन ना भी हो तो फर्स्ट रैंक से लेकर एंड वाले रैंक्स में डाउलेंस और हायर में फुल पाइपिंग गेज होती है। तो अगर अच्छी चीज़ लेनी है तो ये भी अपनी जगह पे भी बहुत अच्छा है, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा आपको डाउलेंस या हायर। तो ऐसे हमारे पास कंप्लीट रेंज इलेक्ट्रॉनिक्स में, चाहे आपने सुपर एशिया में, चाहे आपने इको स्टार में, चाहे आपने एसीओ की कंप्लीट वैरायटी लेनी है तो अल्जवाटर भेरा पे इसकी कंप्लीट स्टॉक ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीनों का भी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच चुका है। तो नेक्स्ट ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन के बटन को भी दबा के रखें, ताकि आने वाली तमाम न्यू से न्यू वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुँच सके। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। थैंक यू सो मच, शुक्रिया।